कल 23 मार्च 2025 को चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच हुए आईपीएल मैच में महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी तेज तर्रार विकेट कीपिंग से मुंबई इंडियंस के कप्तान सूर्य कुमार यादव को स्टंप आउट किया। 11वें ओवर में स्पिनर नूर अहमद की गेंद पर सूर्य कुमार यादव क्रीज से बाहर निकले, लेकिन गेंद को चूक गए। धोनी ने बिजली की तेजी से गिल्लियां बिखेर दी, जिसमें सूर्य कुमार यादव 26 गेंदों में 29 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। धोनी की इस स्टंपिंग की गति ने क्रिकेट प्रेमियों और विशेषज्ञों को प्रभावित किया। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मैथ्यू हेडन ने भी 43 वर्षीय धोनी की इस फुर्ती की सराहना की।